वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। मैं आया हूँ आज कॉलम का गड्ढा करने। यहाँ से कॉलम का गड्ढा बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है यार, और आपको नीचे जाके बता देता हूँ। एकदम क्लीन। अंदर इसका साइज। ये होता है टैलेंट हम ऑपरेटर का। इधर से कुछ नहीं दिख रहा है, कैसा हुआ है क्या हुआ है। ये ऊपर है तो ऊपर सिर्फ दिख रहा है, नीचे कुछ नहीं दिख रहा है, कैसा है क्या है। ये हम लोगों का टैलेंट है ऑपरेटर भाइयों का।